वर्तमान वेदरटा को देखंतु केमती अच्छी तो जापर ना आपण मैंने मुझे कौन पे वेदर कथा कहूँ हठात कि एक्चुअली लोक मैंने कहते जदि किसी टॉपिक न थाए कथा हाँपाई ताहले वेदर विषय कथा हेले कुआड़े बहुत बढ़िया टॉपिक मिल जाए और लोक घंटा घंटा धरिकी कथा ही पारती। तो आम टे आज बाहर को आसीचु काली खाली ध्रुवर मोर ही आसीचु किंतु आउ टिके पर आम गोटे जगह को जीवा कहीं वेदर मु कथा खोजी आपण मैंने भल भाव बुझीपारे और टिके समय पर वर्षा 2 दिन है लगी आमर एबे भी टिके वर्षा होउतला कम कम यस कम ही ओके कम कम हियर नाउ। नमस्कार जय जगन्नाथ बबली एगेन आपण मन वेलकम करछि आ एक सुंदर ब्लॉग को। आज आम जीवा गोटे बढ़िया जगह को आपण तो वेदर कहीं कथा कहते से जानी ना कि टिके समय पर जानवे। एबे चली खरा दिन किंतु वर्षा जेहेतु 2 दिन है चली खरा दिन में कम लोकंर थाए बहुत कि जे शीत दिन जहाँ वस्त्र थाए सफासफी करके सजड़ा करके रखा जाए तो आमर सेटा हैनी आ बहुत दिन धरिकी आम जो ब्लैंकेट यूज करूँ से सफा कर पार नथिलु तो एबे आमे जीवु ब्लैंकेटा सफा करने तो कौटिकी जीवा केमिति सफा हुए ये लॉन्ड्री केमती थाए ताकू कौन कहती केमती वे सफा कराए से सबको मुझे आपण मानक देखेबी वीडियो माध्यम मो सांगे जोड़ी रुहतु लाइक शेयर सब्सक्राइब करके जातु जार ना ओडिया झील इन ऑस्ट्रेलिया आ ऑस्ट्रेलिया रे खास करके केमिति सफा हुए कौ माने सफा करती कि निजे करा जाए से सब आपण मैंने आज देखा पाइबे। बहुत सारा ये जो स्टूडेंट मैंने आसता वीजा रे आसी था से मैंने ही खास करके जॉबटा करती आ जो मैंने क्लियर न था से जॉब मिले बहुत कष्ट होता है से बहुत इजी जॉब यहाँ जे से माने यही सब जॉब करी पेट पोषी था तो आ डेरी करवानी चलते जीवा से जगह ये आपण मैंने देखा पाई पारे जमती कि आम आसिक पहुँची गलु वर्तमान लॉन्ड्रोमेट रे आउठी बहुत सारा मेसीन अच्छी जमती कि बड़ ता छोट ताठू टिके छोट एमती बहुत सारा मेसीन अच्छी एगुड़ाक देखिपे आप ड्राई मेसीन जोटा कि ड्राई करने फर्स्ट हो सारा पर आपणकर क्लीन हो सारा पर ड्राई कर मैंने गरम करके से पूरा बाहर कर पूरा सुखी जाइए खरारे किसी दवा आवश्यकता नहीं। आपण ये जो बेंच देखुं ये बेंच ये थाए कि जो माने फर्स्ट क्लीन हो सारापर ड्राई हो सारापर चौदेवाई फोल्ड करने से बेंच गुड़िक थाए आमती किसी थाए इंटेरियरटा माने मेसीन आउ डॉलर देखो $8 अच्छी जिते तार क्लीन करिवार प्रोसेस थाए बहुत ही इजी जमती घरे आपण माने क्लीन कर एक्जाक्ट से प्रोसेस गोटे गोटे बड़ मेसीन दाम थाए $12 जो थे कि बहुत सारा सामान आप एकालके पसैकी वाश करेंगे क्लीन करेंगे से $12 पूर्वर टिके छोट वाला अच्छी $8 ता पूर्वर जोटा आपण मैंने बर्तमान देखुं यहाँ हूँ $6 तो $6 $8 $12 आपण हिसाब से आपणकर क्वांटिटी ऑफ क्लॉथ्स हिसाब से पैसा दवाक पड़े। एबे आपण माने देखुछंती जो माने स्पेस अच्छे से कॉइन दवाक पड़े जदि आपण पाखे नोट नहीं किंबा कार्ड नहीं ताहले आपण मध्य कॉइन माध्यम रे आपणकर जहाँ क्लीन करने आनी क्लॉथ से गुड़ा सब क्लीन करेंगे सेटअप पूरा इजी जमती घरे आपन सेटअप सेमती ही सेटअप किंतु कॉइन जी लेखा थाए $2 $3 $5 आपको से कॉइन दवाक पड़े। आज जो आम आसिक पहुँचीचु लॉन्ड्रोमेट यहाँ सबुदिन खोला रही थाए आठी जो मेसीन गुड़ाक आप बर्तमान देखा पाँच ये मेसीन माने कैपेबल थाए 14 kg रु 24 kg पर्यंत। ये देखो गेट द बेस्ट वॉश लिखाई बहुत ही सिंपल प्रोसेस केमिति यूज करेंगे केमिति वॉश करिवार प्रोसेस ये पूरा डिटेल लिखाई कैमरा अच्छी तेणु कौन सी जिनिस चोरी हबार संभावना नहीं दीपटे कैमरा अच्छी तो आप खाली पकई देखी जी आपंकर किसी जिन चोरी हेनी आईटा हूँ टॉप माने लोडेड जो अच्छी वॉशिंग मशीन से ही आपणकर जो सर्फ आनी घर कि लिक्विड आनी ये 2टा एमती थाक थी आपको पकेबार अच्छी यही भितर ये मिले सर्फ आप किणिकी आनीपर डायरेक्ट पैसा देकी आ नहले घर आनी आप यूज करें।
एटा गोटे बहुत ही यूनिक कॉन्सेप्ट जोठी कि आपणकर लुगापटा सफा करने जदि बहुत सारा सामान अच्छी वर्षा दिन होची आपण खरारे भी सुखई पारु नाहंती ताहले एटा गोटे बहुत बढ़िया जगह जोठी आपण माने आसिक आपणकर लुगापटा सफा भी करि परिबे सुखई कि नहीं भी परिबे आ बहुत कम दाम रे जेमति कि दाम देखि परछन्ती आपण एठी 1 मिनिट मात्र लेफ्ट अछि आर भी दाम थिला $5 सुखैबा पई त $5 देले आपणकर लुगापटा पूरा क्लीन हेकी बाहरिबो आ सफा सहित गरम गरम हेकी सुखिकी भी बाहर देन वी विल गो टू हाउस आई थिंक इट्स डन काउंट 0 wait for pa टंटना वर बेसी गरम हो ना ठीक ठाक नहीं ठीक ठाक सुखी दे जा भल सफा खाली टाइम स्पेंड करदेले है कौन हाँ भल एटा ना एटा हमर घरे ही जा लगी ग्रुप जा भल फार बेटर अच्छे हम जहाँ भाभी ये देखो लोक मैंने जोता चप्पल सफा करने आणिकी पकई देती एमती बहुत सारा लोक सब प्रकार डेली जिनिस बड़ बड़ डोर स्क्रीन है बेड्र जो कवर है आमती ब्लैंकेट है ये सब आणिकी से सफा करी जो मान घरे वाशिंग मशीन सुविधा न थाए कि वाशिंग मशीन खराब थाए से सब प्रकार सुविधा देती लॉन्ड्रोमैट।